ये जी माशाल्लाह हमारा आज की न्यू एंट्री। माशाल्लाह ये नुकरा बछड़ा है और हमारे दोस्त हैं जी वसीम साहब फ्राम लाहौर से। मेरे ख्याल में यूके में होते हैं वो वैसे। तो ये माशाल्लाह उन्होंने ऑनलाइन परचेज़ करने के बाद जो है वो डिलीवर करवाया है। रात पहुंचा हम अज़ीज़ कैटल फार्म पे। तो अज़ीज़ कैटल फार्म वसीम साहब को और उनके बछड़े को अज़ीज़ कैटल फार्म फैमिली का हिस्सा बनने पे वेलकम करते हैं जी, खुश आमदीद कहते हैं। तो माशाल्लाह जी बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा बछड़ा माशाल्लाह झालना कोहान और माशाल्लाह ढीली चमड़ी का जो है माशाल्लाह है। और रिसेंटली 2 दांत हुआ है अभी। तो माशाल्लाह जी बहुत ही खूबसूरत है। अल्लाह पाक सेहत और तंदुरुस्ती दे और जिस मकसद के लिए हमारे पास है हमें कामयाबी दे। अच्छा और माशाल्लाह तकड़ा बैल बनने के बाद जो है वो डिलीवर हो। और वसीम साहब ने जिस शौक़ के लिए जिस मकसद के लिए लिया है, अल्लाह ताला उनका शौक़ और मकसद माशाल्लाह पूरा फरमाए, कबूल मंजूर फरमाए जी। तो माशाल्लाह जी जानवर जो दोस्त शौक़ करते हैं तो वो माशाल्लाह जानवर भी बढ़ा लें। खूबसूरत जानवर जो आपको अच्छा लगे, ये नहीं नुकरा लाजमी नहीं, आपको जो कलर पसंद हो उस कलर में, लेकिन जानवर जो है वो बड़ा जानवर लें, आपको मज़ा आएगा इंशाल्लाह ताला। तो छोटा जानवर होता है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत होती है और रिज़ल्ट जो है वो आपकी फिर तवक्कात के मुताबिक नहीं आते। इसलिए कहते हैं कि आप जानवर जो है वो हैवी वेट में लेंगे, अच्छा बना हुआ स्ट्रक्चर बना हो तो माशाल्लाह वो जानवर कुर्बानी तक बड़ा बेहतरीन तैयार होगा। तो माशाल्लाह जी वेलकम। चलो शफीक भाई ले चलो अंदर। पीछे से भी चेक करें माशाल्लाह, हर तरफ से माशाल्लाह गुंदा हुआ है और कुर्बानी 2025 के लिए। तो माशाल्लाह जी आपको बेहतरीन चीज़ मिलेगी अज़ीज़ कैटल फार्म से। मुनासिब डिमांड होती है और इतना ज़्यादा प्यार मोहब्बत नहीं होता जितना कि आप देखते हैं व्यापारी लोग 50-50 हज़ार लाख लाख रुपए आपसे ज़्यादा मांग लेते हैं, उसमें से फिर 50 हज़ार रुपये छोड़ भी देते हैं। तो वो चीज़ हमारे पास नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह आपको बेहतरीन ओरिजिनल चीज़ दिखाई जाती है फ़िल्टर के बगैर, और जो है उसका ओरिजिनल वेट बताया जाता है। अगर वो आपको रेट ज़्यादा बताते हैं तो साथ साथ आपको वज़न भी ज़्यादा बताते हैं। आपके बछड़े का जो वज़न है वो फिर आपको 3 मन वाले का आपको 4 मन 4.5 मन बताएंगे, लेकिन आप जब एक्चुअल सही जगह पे जाके आप उसका वेट करते हैं तीर तुक्के के अलावा कंडे के ऊपर खड़ा करके, तो आपको पता चलता है कि उसने आपको मिस गाइड की है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म पे आपको ये चीज़ नहीं मिलेगी, जो चीज़ है वो दिखाई जाएगी, जो चीज़ है वो बताई जाएगी। बेशक आप आएँ, खुद आके बैठें, देखें, जानवर पसंद हो, वेट करें, जैसा आपको मुनासिब लगे अपनी तसल्ली पूरी करने के बाद जो है वो आप लें। और अल्हम्दुलिल्लाह परचेजिंग जो है वो मंडी में बड़ा यानी कि मुनासिब करते हैं और बड़ी मेहनत करने के बाद जो है वो जानवर परचेज़ करते हैं जो पसंद आता है हमें। और अल्हम्दुलिल्लाह बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि वो मंडी में ही हमारा जानवर हमें यानी कि सेल होने होता है या डिमांड करते हैं कि सेल कर दें, और मुनासिब कीमत के साथ भी अल्हम्दुलिल्लाह लिया होता है। तो जिस वजह से जो है वो हमें फिर भी यानी कि फ़ायदा होता है। लेकिन हम जानवर मंडी में सेल करने के लिए तो लेते ही नहीं हैं। मैं तो अपने जो कस्टमर होते हैं, दोस्त होते हैं, उनको दिखाते हैं। ऑनलाइन फार्म पे हमारे पास आ जाता है अप्लाई के लिए। हमारी फ़र्स्ट प्रायोरिटी होती है अप्लाई, कि आप बछड़ा लें और अप्लाई के लिए छोड़ें। अगर कोई दोस्त वैसे डिलीवर भी करवाना चाहे तो वो फैसिलिटीज़ भी है। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म 5वां साल है, खिदमत कर रहा है दोस्तों की हर तरह की। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर जो है वो कुर्बानी के मौके पे जब चाहें आप अपना जानवर जो है वो डिलीवर करवा सकते हैं। अमानत होती है आपकी हमारे पास। तो बाकी 2026 के जानवर भी माशाल्लाह हमारे पास आ रहे हैं, 2025 के भी आ रहे हैं, और अल्लाह के करम फजल से ये दोस्तों का अतमाद है जी। अज़ीज़ कैटल फार्म जो है ये आपका अपना फार्म है, हमारी तो सिर्फ दीवारें हैं। बाकी आप लोगों का प्यार मोहब्बत जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें रौनक लगाए हुए है, और जो अतमाद का रिश्ता है अल्लाह ताला इसको मज़ीद मजबूत करे और तरक्कियाँ दे जी। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह चेक करें ये साहिद शेख साहब फ्राम हैदराबाद से, पूरे पाकिस्तान से माशाल्लाह
KPK से, पंजाब से और सिंध से अल्हम्दुलिल्लाह जो जानवर हैं वो माशाल्लाह बड़ी तादाद में हमारे पास इस साल आए हैं। सबसे ज़्यादा जो हैं वो सिंध के, कराची के ख़ास तौर पे, और दूसरे नंबर पे पंजाब, फिर KPK। तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से जानवर जो हैं वो माशाल्लाह आते हैं हमारे पास पलवाई के लिए। और पूरे पाकिस्तान में होम टू होम, डोर टू डोर जो जानवर हैं वो डिलीवर करते हैं। वो सिस्टम पहले एक जगह पे जाके उतार देते थे, वहाँ पे दोस्त अपनी गाड़ी लेके आते थे, फिर लोड करके जाके उतारते थे। तो काफ़ी प्रॉब्लम होती थी दोस्तों को, तो टाइम भी काफ़ी वेस्ट हो जाता था और सरमाया भी ज़्यादा लगता था, जिस वजह से अल्हम्दुलिल्लाह इस साल जो है वो हमने डोर टू डोर जो है वो डिलीवर किए हैं जानवर। दरवाज़े पे पेन लोकेशन लगा के मोबाइल पे इसके दरवाज़े पे जा के कॉल करते थे कि आ जाइए सर, बछड़ा पहुंच गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्त जो है वो सारे माशाल्लाह खुश थे और देख के जानवर को बड़ा यानी कि अच्छा लगा उनको अपने दरवाज़े पे। और जानवर भी माशाल्लाह बड़े तंदुरुस्त और बड़े बेहतरीन थे। जो चीज़ हम कहते हैं कि आप वीडियो में आपको वो मज़ा नहीं आता, वो वाकई मज़ा नहीं आता वीडियो में जानवर जो हैं वो आपको छोटे नज़र आते हैं और आपको जजमेंट करनी जो है वो थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। तो माशाल्लाह जी आप आएँ, आपका बछड़ा है या नहीं है कोई इशू नहीं, मेहमान बने अजीज़ कैटल फार्म के। ये माशाल्लाह जी चेक करें, फैसल साहब फ्राम कराची से, ये चेक करें माशाल्लाह जी, माशाल्लाह लाजवाब किस्म की माशाल्लाह पलाई हो रही है। आएँ देखें अल्हम्दुलिल्लाह। और जो दोस्त ऑनलाइन परचेज़ करते हैं तो उनसे भी रिक्वेस्ट यही होती है कि आप जानवर जो है वो थोड़ा सा हैवी वेट में लें, अच्छी कंडीशन में लें, ना कि आप सरमाया बचाएं इस वक्त परचेजिंग के वक्त, वो आपको जो है वो उल्टा महंगा पड़ जाता है। छोटा जानवर होता है या कमज़ोर जानवर ले लेते हैं तो वो आपको भी महंगा पड़ेगा और हमें भी उसके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और रिज़ल्ट जो होता है वो बहुत स्लोली उसका बढ़ता है, कम यानी कि इतने ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट नहीं आते क्योंकि फीड थोड़ी होती है, ग्रोथ भी थोड़ी होती है उसकी। तो जानवर जो है वो अच्छा लें, बल्कि आप वीडियो कॉल के ऊपर चेक करें जानवर को, अपनी तसल्ली जो है उस पर यह होता है कि फ़िल्टर नहीं लगता वीडियो कॉल के ऊपर। और कैमरामैन को बोलें खड़े होकर एक जगह पे स्टिल खड़े हो जाएं और जानवर को आगे वॉक करवाएं, कभी दाएं कभी बाएं। तो उससे आप जानवर जो है वो जज कर सकते हैं कि क्या हाइट है और क्या इसका कलर शलर है। बाकी मुंह से भी चेक करें, तसल्ली करें अपनी टोटली, ताकि आपको बाद में परेशानी का सामना ना हो। तो अल्लाह का करम है जी, अभी तक जो है वो हमारे पास जानवर जो हैं वो माशाल्लाह बड़े बेहतरीन आए हैं। ऑनलाइन वाले भी, अजीज़ कैटल फार्म के भी माशाल्लाह जानवर जो हैं वो बड़े बेहतरीन आए हैं और ख़ूबसूरत हैं, अच्छे हाई वेट में हैं, अच्छी ग्रोथ माशाल्लाह आएगी उनकी, अच्छे जानवर बनेंगे। तो ये जी माशाल्लाह कलीम साहब के ये सब्ज़ चारे के ऊपर हैं अल्हम्दुलिल्लाह 6 जानवर हैं कलीम साहब के। अभी उनके एक पता नहीं 2 जानवर और हैं जो लेने हैं हमने, वो हम शेखान मंडी जाएंगे इंशाल्लाह मुहर्रम के बाद, तो वहाँ से जो है वो बाय करके लाएंगे। जी माशाल्लाह। और ये जी नुकरा आ गया माशाल्लाह हमारे फार्म पे नया मेहमान, ये चेक करें। ये रात पहुंचा तकरीबन 11-12 बजे फार्म पे, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत, बगैर सिंगों के कोहान चेक करें, झालर चेक करें, नाफ चेक करें। खीरा है मेरे ख्याल में 2 दांत रिसेंटली हुआ है जी, 2 दांत रिसेंटली हुआ है ये। और माशाल्लाह जी कुर्बानी 2025 के लिए, कुर्बानी 2025 के लिए हमारे दोस्त हैं लाहौर से वसीम साहब, ये माशाल्लाह उनका जो है वो पहुंचे है अजीज़ कैटल फार्म पे। नए दोस्त हैं, नए यानी कि अजीज़ कैटल फार्म फैमिली को ज्वाइन किया उन्होंने। हम वसीम साहब को भी वेलकम करते हैं और उनके बछड़े को भी माशाल्लाह वेलकम करते हैं। तो माशाल्लाह मज़ा आएगा, जानवर भी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, प्यारा है। अल्लाह ताला सेहत और तंदरुस्ती दे। ये बछड़ा जो है ये भी फास्ट सेल के लिए है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अजीज़ कैटल फार्म पे जो है वो माशाल्लाह डेली बेस पे जानवर जो हैं वो आ रहे हैं हमारे पास पलवाई के लिए, 2024 के भी 2025 के भी। तो ये दोस्तों का मोहब्बत, एतमाद और प्यार है। तो माशाल्लाह जी ये कलीम साहब का, और ये चेक करें माशाल्लाह ये नुमान साहब की।
बाकी दुआओं की दरख्वास्त है। छोटी सी वीडियो, चैनल नया है मेरा, अभी मैं जो है वो अपना चैनल कोशिश कर रहा हूँ कि रिकवर हो जाए। वो भी शाहिद साहब का माशाल्लाह हो गया है, तो काफ़ी टाइम भी लगा है, मेहनत भी बड़ी की है। मेरे सब्सक्राइबर तो शाहिद साहब की निस्बत तो बहुत कम है, लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे कि चलो वहाँ पे 3000 के अराउंड बाउंड थे सब्सक्राइबर हमारे, तो चलो वो चैनल मिल जाएगा तो मज़ा आएगा वहाँ पे काम करने का। लेकिन ये चैनल नया है, इसको लाजमी सब्सक्राइब करें। जिन दोस्तों के पास मेरा लिंक व्हाट्सएप पे जा रहा है, या वैसे मेरा जो है वो पेज के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर पेज शो हो रहा है, वहाँ पे बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो बज़रिए नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो बाकी दुआओं की दरख्वास्त है। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये जी माशाअल्लाह।